क्या आपने कभी सोचा है कि पेड़ भी गा सकते हैं? एक बार एक सुंदर मैंग्रोव जंगल था। यहाँ पक्षियों की चहचहाहट और लहरों की लहरें अद्भुत संगीत बनाती थीं। एक दिन अचानक सब शांत हो गया। क्यों? मछलियों और पक्षियों, तुम कहाँ हो? एक बुद्धिमान कछुआ बोला। सबने मिलकर विचार किया, हमें साथ में गाना चाहिए। बच्चों, चलो हम भी गाएंगे। सबने मिलकर गाना शुरू किया। मैंग्रोव फिर से जीवित हो गया। पक्षियों ने उड़ान भरी, मछलियां बतसने लगी। अब मैंग्रोव इस हर दिन संगीत हो और यूरेट्सियो स्ट्रो वर्किंग